एक किसान के पास बहुत बड़ी मुर्गी थी। वो अंडे नहीं देती थी, तो किसान मुर्गी को दवाई पिलाता है। फिर मुर्गी हर एक सेकंड में अंडा देने लगती है। किसान का फार्म अंडे से भर गया। पूरे खेत में अंडे ही अंडे हो गए। किसान और मुर्गी परेशान हो गई। फिर किसान अंडों को ट्रक में भरकर शहर ले गए और अब सारे दुकानों में अंडे ही अंडे हो गए। फिर भी मुर्गी ने अंडे देना बंद नहीं किया। फिर किसान मुर्गी को अंडे न देने वाली दवाई पिलाता है। अब मुर्गी एक भी अंडे नहीं देती है। फिर मुर्गी उदास हो जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।